बिल्लू पानी पूरी खाने के लिए दुकान गया। पानी पूरी वाले ने बिल्लू से पैसे मांगे। बिल्लू के पास पैसे नहीं थे तो पानी पूरी वाले ने बिल्लू को धक्का देकर वहां से भगा दिया। रास्ते में बिल्लू को एक जादुई सिक्का मिला। बिल्लू ने एक गड्ढा खोदा और उस सिक्के को उसमें डाल दिया। फिर उसने उस गड्ढे में पानी डाला। थोड़ी देर में वहां से एक पौधा उग आया। बिल्लू रोज उस पौधे में पानी डालने लगा। पौधा धीरे धीरे बड़ा होने लगा और एक दिन उसमें से सिक्के गिरने लगे। बिल्लू ने उन सिक्कों को इकट्ठा किया और पानी पूरी वाले के पास गया। बिल्लू ने उसकी पूरी दुकान ही खरीद ली। तुमने अब तक लाइक नहीं किया, इसलिए बिल्लू रो रहा है।